आज है मेरा 30 डे प्रिपरेशन का 9th डे और आज मैं फिलहाल बैक मसल को ट्रेन कर रहा हूँ। पता है एक चीज़, आज संडे होने के बाद भी मुझे थोड़ा भी एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिला जिम जाने और वीडियो शूट करने का। लेकिन कॉन्टिन्यूअसली दिमाग में एक ही बातें चल रहा था, जो चैलेंज मैंने खुद से लिया है वो मैं किसी भी हालत में पूरा करूँगा। सो मेरे पास कोई दूसरा ऑप्शन है ही नहीं और मैं कभी भी इजीली गिव अप नहीं करता हूँ। इसलिए इतना बिजी होने के बाद भी आज का टास्क भी मैं सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया। इसके साथ साथ एक और कदम अपनी गोल की तरफ बढ़ा लिया।